आज हमारी वर्कशॉप में इस एयर सैंडर की डिलीवरी हुई है। पूरे 8 दिन के इंतजार के बाद ये मशीन ऑनलाइन रिसीव हुई और देखने में काफी प्रॉमिसिंग लग रही है। अब असली टेस्ट तब होगा जब इसे काम पे लगा कर देखेंगे। अगर परफॉर्मेंस स्ट्रांग रही तो फिर आपका भाई एक और ऑर्डर जरूर करेगा। जिन लोगों को इस टूल के बारे में मालूम नहीं, उन्हें बता दूं कि एयर सैंडर ऑटो पेंट जॉब में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। ये सैंडिंग प्रोसेस को फास्ट, स्मूथ और प्रोफेशनल बना देता है और मेरे डेली वर्क फ्लो को भी काफी आसान कर देगा। खैर, अब यूज करने के बाद ही पता चलेगा कि ये मशीन असल में कितने पानी में है। बाकी आप सब दुआ करें, अल्लाह पाक हम सब के कारोबार में बरकत डाले, आमीन। नेक्स्ट वीडियो में सैंडर की कंप्लीट डिटेल्स और हनेस्ट रिव्यू शेयर करूंगा। तब तक ख्याल रखें। थैंक्स।